आज हमारे पास आ चुका है बाइक खड़ी करने का स्टैंड। ये देखिए स्टैंड असेंबल करना बताएंगे कैसे ये फिट होता है। ये देखिए ये हमने बोल्ट खोल लिया है। ये फिट होगा। इसकी चूड़ी चढ़ानी पड़ेगी, ये हो जाएगा। हमारे भाइयों में इसका लिंक मिल जाएगा। ये कहाँ से आपको ऑर्डर करना पड़ेगा। ये फ्लिपकार्ट पे मिल जाता है। इसकी प्राइस भी बताएंगे किस प्राइस में। कमेंट में बताइए ये कितने का होगा। ये हमने इसकी चूड़ी चढ़ा दी। चूड़ी चढ़ने के बाद डिबली लगा दी। एक पहिया इसका परली साइड लगेगा। बढ़िया क्वालिटी का पहिया है। लग गया बोल। ये देखिए हमारा स्टैंड तैयार हो गया। बड़ी क्वालिटी का है। लिंक हमारे भाइयों में मिल जाएगा कैसे से ऑर्डर करते हैं। कलर देखिए कितना बढ़िया है इसका। और ये सी सपोर्ट है, बहुत ही बढ़िया है। ये बैंड नहीं जल्दी से होएगा, बहुत बढ़िया क्वालिटी में है।